यानी कि खांसी होना एक बहुत ही कॉमन सी दिक्कत और ऐसे मौसम बहुत ज़्यादा चेंज की तरफ है और हॉट टू कोल्ड की तरफ वेदर जा रहा है। सो बहुत सारे पेशेंट हमारे पास इस चीज़ की कंप्लेंट के लिए बहुत ज़्यादा पेशेंट्स आ रहे हैं कि कफ हो गया, कोल्ड हो गया। तो मेनली कफ की कंडीशन के साथ देखा जा रहा है बिकॉज जहाँ चेंजिंग सीजन्स होता है हमारी इम्यूनिटी लो होती है। इवन पेशेंट जैसे थोड़ा भी ठंडा पानी ले लेगा या फिर एसी, कूलर या इन तरह से अगर उसको कोल्ड इफेक्ट इज़िली कर जाते हैं तो जनरली देखा जाता है कि वेदर दिन में बहुत ज़्यादा गर्म और रात में बहुत ज़्यादा ठंडा रहता है। तो सडन चेंजेस जो है बहुत ज़्यादा पेशेंट को इन चीज़ों की तरफ फ़ोन करती हैं कि कफ की तरफ। सो आज मैंने ये सोचा कि आपसे डिस्कस करा जाए कि कफ क्या है, एक्चुअली क्या है और कफ जिसे हम बोलते हैं खाँसी होना और स्पेशली फॉर डिस्कसिंग द होम्योपैथिक मेडिसिन व्हिच इज़ वेरी इफेक्टिव इन द केसेस ऑफ द कफ में। सो लॉट्स ऑफ पेशेंट हमारे पास आते हैं एंड वी हैव अ लॉट्स ऑफ मेडिसिन फॉर कफ स्पेशली डाइल्यूशंस में हो या टिंचर्स में हो एंड वन ऑफ द गुड मेडिसिन व्हिच आई prescribed to the patients for emergency you have take and after the prescription अपने डॉक्टर के साथ एंड in the cases of the कफ के केसेस में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है। सो वी डिस्कस हियर द होम्योपैथिक मेडिसिन जस्टिशिया एडोटा। If you have related to the field of homeopathy, you know about the medicine. So first of all, हम ये जानेंगे कि कफ एक्चुअली एक तरह का हम अगर मेडिकल लैंग्वेज में जाने तो व्हाट इज द कफ एंड व्हाट आर द कॉजेज, क्या क्या हो सकते हैं। अगर आप इस पे ध्यान नहीं देते तो आपको क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस भी हो सकते हैं। बहुत सारे लोग जो होते हैं कि बोलते हैं कि हम जब भी सीजन चेंज होता है मुझे रिपीटेडली कफ हो जाता है, बहुत टाइम से कफ हो जाता है, मैं थोड़ा टाइम या कुछ एंटीबायोटिक मेडिसिन ले लेता हूँ तो थोड़ा आराम मिल जाता है, बट रिपीटेडली एक तरह के हैबिचुअल में वो ले लेते हैं उस चीज़ को थोड़ा सा। बट देखा जाता है अगर वो इस चीज़ को इग्नोर करते हैं तो कुछ कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलती हैं। पेशेंट को अस्थमा, ब्रीथिंग डिसऑर्डर, इस तरह की कंडीशंस हो सकती है। सो वी हैव डिस्कस हियर, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज कफ, क्या कॉजेज हो सकते हैं, क्या कारण हो सकते हैं एंड व्हिच यू हैव टू आइडेंटिफाई एंड आल्सो द कॉम्प्लिकेशन और सबसे इम्पोर्टेंटली होम्योपैथिक मेडिसिन जस्टिशिया के बारे में। जस्टिशिया में इसमें 2 मेडिसिन है होती हैं बिल्कुल सेम नाम की, जस्टिशिया एडोटा एंड ब्लूग्राम। दोनों ही कफ के लिए हैं बट डिफरेंट स्पेयर ऑफ कफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो आई एम ऑलवेज सेइंग दैट कि विदाउट द प्रिस्क्रिप्शन कोई मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए। सो दीज आर द मेन रीजन टू tell you about the medicines and why you are not taking any homeopathic medicine without the consultation. So let's come to the topic and first we discuss here व्हाट इज अ कफ। कफ क्या होता है, एक तरह से आप समझ सकते हैं इट इज अ लाउड बर्किंग साउंड है या इम्पल्स एक तरह से हमारी बॉडी दे रही है व्हेन समथिंग, कुछ कोई फॉरेन बॉडी हमारे एयर पैसेज में कोई दिक्कत है, फॉरेन बॉडी अटक गई है या फिर फॉरेन बॉडीज में नॉट ओनली कोई एक बॉडी पर्टिकुलर एक इस तरीके की होगी, इट मीन्स ड्यू टू द सम म्यूकस या कुछ इन्फ्लेमेशन हो गया है, कोई दिक्कत हुई है हमारे रेस्पिरेटरी पैसेज में, देन बॉडी इज इम्पल्स टू रिपेयर इट आउट, उसको बाहर निकालने के लिए। तो वो एक तरह का इम्पल्स दे रही है जिसको हम कहते हैं कफ। एक साउंड और एक तरह से इम्पल्स होता है, बॉडी का रिएक्शन होता है कि आपको उस एयर पैसेजेस में वो चीज निकालनी है। दैट विल लेड टू कॉम्प्लिकेशन अगर आप नहीं निकालते हैं। इट इज अ साइन ऑफ द बॉडी एक्चुअली। सो इसमें पेशेंट बहुत सारे कॉजेस हो सकते हैं, मे बी ड्यू टू सम सबसे पहले कोई फॉरेन बॉडी अगर जैसे अटक जाती है खाते जाते तो सडन पेशेंट को कफ का एक हो सकता है कि इम्पल्स है एंड आल्सो ड्यू टू द सबसे पहले GERD गैस्ट्रिक जो एक रिफ्लक्स देखा जाता है, एसिड रिफ्लक्स की ये दिक्कत है, गैस्ट्रो इसिफिगल जो रिफ्लेक्स डिसीज होती है, इसमें पेशेंट में बहुत ज़्यादा पेशेंट को एसिड बन रहा है तो उस दौरान पेशेंट को ये कफ की दिक्कत होती है। अगर बहुत ज़्यादा एसिड पेशेंट को दिक्कत रह रही है, सो नॉट ओनली कि कोई लंग से रिलेटेड डिजीज है, अगर एसिड रिफ्लक्स है, एसिड ऊपर की तरफ आ रहा है एयर पैसेज में, कई बार एसिड रिफ्लक्स हो जाता है बिकॉज देयर इज अ वोकल कॉर्ड एंड जो हमारा एयर पैसेज है या GIT का इससे वोकल तो पैसेज आर वेरी क्लोज रिलेटेड टू। सो व्हेनेवर देयर इज अ एसिड ऊपर की तरफ आता है तो इट मे बी ड्यू टू सम कॉम्प्लिकेशन ये देखने को मिलती है, दैट कफ रिफ्लेक्स देखने को मिलता है। तो GIT इश्यूज के किसी को बहुत ज्यादा एसिडिटी रह रही है तो उनमें भी ये दिक्कत देखने को मिलती है।
नाउ देयर इज अ सम फॉरेन बॉडी है, कोई किसी को डस्ट से एलर्जी है, या स्मोक हो गया, बहुत ज्यादा धुआं है, या कोई परफ्यूम से एलर्जी है, या बहुत ज्यादा परफ्यूम स्मेल है, उनको हो सकती है। किसी को क्रोनिक नेजल पोस्ट नेजल ड्रिपिंग की शिकायत है, उसमें भी जो है पेशेंट को स्पेशली देखा जाता है कि कफ की दिक्कत रहती है, साथ के साथ वो कंटिन्यूसली इस तरीके से खांसता रहेगा, या फिर क्रोनिक कोई बीमारी, सीओपीडी, क्रोनिक जो डिसीज होती है, वो कफ की वो दिक्कत हो सकती है, आपकी रेस्पिरेटरी दिक्कत की, अस्थमा हो गया, उन केसेस में आल्सो द कॉम्प्लिकेशन अस्थमा एंड आल्सो डिसीज या अस्थमा की कंडीशन में भी पेशेंट को हो सकती है, या टीबी हो गया, जो क्रोनिक खांसी पेशेंट को आती है। एंड दीज आर द कॉजेस, कोई भी पोलन एलर्जीज हो गई, कोई डस्ट एलर्जी हो गई, कोई मेडिकेशन हो गई, एसी इनहिबिटर्स हो गए, या कोई अदर आप नेजल स्प्रेज लेते हैं तो उससे कोई किसी किसी पेशेंट्स को होती है। तो दीज आर द ऑल्सो सम मेडिकेशन की वजह से भी हो सकती है हार्मफुल, अगर आपने विदाउट कंसल्टेशन ले लिया, सो इट मे बी आल्सो। सो दीज आर द सम कॉजेस, या कोई वायरस हो गया, वायरस इन्फेक्शन है, जैसे कोविड टाइम वी डोंट हैव टू रिलेट कि अगर हम इसको रिलेट करें इतना नहीं रह सकते, बिकॉज कोविड टाइम पे जो एक वायरस का इफेक्ट था, इंक्रीज म्यूकस बन रहा था, बहुत ज्यादा म्यूकस जनरेट हो रहा था, जिस वजह से बहुत ज्यादा वो खांसी हो रही थी, और दैट टाइप ऑफ कॉज एंड दैट कॉम्प्लिकेशन अगर नहीं निकल पा रहा, कॉम्प्लिकेशन देखिए, लोगों को ब्रेथलेसनेस हुई, ऑक्सीजन सिलेंडर्स लगाने पड़े, तो ये सब चीजें विविधा की क्रोनिक कफ है, म्यूकस नहीं निकल पा रहा है शरीर से, तो वहाँ ये देखी गई। सो दीज तो कॉम्प्लिकेशन आपने हमने कोविड टाइम में देखी कि नहीं निकल पा रहे थे, तो उनका कंजेशन हो गया है, चेस्ट में कफ जमा हो गया है, तो वहाँ पे कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, पेशेंट को अस्थमा, सडन क्रोनिक चला रहा है तो अस्थमा जैसी, ब्रेथलेसनेस, सांस लेने में दिक्कत, कंटिन्यूसली काफी खांसी हो रही है तो वॉमिटिंग पेशेंट को हो सकती है, या रिप फ्रैक्चर हो रहा है, अगर इतनी ज्यादा खांसी है तो पेशेंट की रिप्स तक कोलैप्स हो जाती है, फ्रैक्चर हो जाती है। इस तरह की कॉम्प्लिकेशन देखने को पेशेंट को मिल सकती है। सीवियर हेडेक, समटाइम द पेशेंट एसोसिएटेड के साथ फीवर भी आ जाता है, पेशेंट को हेडेक हो जाता है, वॉमिटिंग, ये सिम्टम भी दिखते हैं, कॉम्प्लिकेशन कह सकते हैं आप इसे, अगर सीवियर कफ चला रहा है पेशेंट को रिपीटेडली, अगर आपको बार बार कफ रह रहा है तो वो आपको क्रोनिक कॉम्प्लिकेशन मिल सकता है, ब्रेथलेसनेस कर सकता है, या फिर अस्थमा जैसी कंडीशन आपको डेवलप कर सकता है। सो अगर आपको बार बार हो रहा है, सो यू हैव टू कंसल्ट, वो रिपोर्ट्स आपको डॉक्टर एडवाइस करेंगे वो करानी है। एंड अदरवाइज वट एवर देर इज साइनस की दिक्कत रहती है, पेशेंट उसको इग्नोर करते हैं, बट इट मे लीड टू सम इन्फेक्शन एंड एयरवेज में इन्फेक्शन चला जाता है, पोस्ट नेजल ड्रिपिंग जैसी कंडीशन है, तो वहां पर भी ये क्रोनिक कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। तो ये चीजें ध्यान रखनी है, कॉम्प्लिकेशन भी ध्यान रखनी है, कॉज भी ध्यान रखने हैं। तो जैसे ठंडा खा लिया तो वहां पर भी हो जाता है, दैट इज एक्यूट कंडीशन है। बट रिपीटेडली चीजें, अगर आपको कोई चीज आप देख रहे हैं कि वो आपको कफ करती है, आपको इरिटेट करती है, आपके पैसेज को, हो सकता है आपको उससे इरिटेंट की तरह काम करिए, एलर्जीज हो, पोलन डस्ट एलर्जी होती है, किसी को पोलन एलर्जीज होती है, तो वो चीजें आपको इग्नोर करनी है। नाउ कम टू द टॉपिक, मेन जो हमारा है होम्योपैथिक मेडिसिन, दैट इज अ जस्टिशिया अडोटा, हम यहाँ डिस्कस करेंगे, वेरी गुड मेडिसिन है होम्योपैथिक मेडिसिन फॉर कफ, कफ के लिए बहुत अच्छी दवा है। whenever the patient come with a complaint of cough, first medicine we have in our mind, especially Justitia aorta आती है, there is a two medicine which is similar name, Justitia aorta, Justitia rubrum, so but in the cases they are both related cough के लिए होती है, but उनको पेशेंट्स के सिम्टम्स के हिसाब से काफी डिफरेंट होते हैं दोनों में। हम जो जनरली जस्टिशिया एडोटा यूज करते हैं, इन सम केसेस देयर इज आल्सो देयर इज अ ब्लीडिंग, आल्सो कफ के साथ हेमोप्टिसिस की कंडीशन होती है, सो तो वहाँ हम जरूर जस्टिशिया एडोटा ध्यान में रखते हैं सम केसेस, बट स्पेशली क्योंकि बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं तो उनको रिलेट करके हम देखते हैं। सो मेडिसिन का पूरा नाम, उसके डोजेस बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं कि क्या पोटेंसी में ले रहे हैं, सो डॉक्टर कंसल्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, और जो डॉक्टर नो द बेस्ट। नाउ जस्टिशिया ओडेरा की हम अगर बात करें, दैट इज अ मेड फ्रॉम द सम इम्पॉर्टेंट आयुर्वेदिक हर्ब्स, ये एक्चुअली हमारे जितने भी साइंस आइसंस हैं तो मोस्टली देखा जाता है मोस्ट ऑफ द मेडिसिन कम टू द सम वेजिटेबल किंगडम, मिनरल किंगडम। सो आयुर्वेदिक में ऑलरेडी बहुत एंशियंट टाइम से हमारे आयुर्वेदिक में इस प्लांट का, इस हर्ब्स का यूज किया जाता है, और बहुत इंपॉर्टेंट है रेस्पिरेटरी इश्यूज के लिए, जहाँ पे कंजेशन हो जाता है, बहुत ज्यादा कफ हो जाता है, या कोई लंग डिजीज है, बीमारी है, कफ बहुत ज्यादा सीवियर है, परेशान, तो उसमें यूज की जाती थी। इस हर्ब्स को जो कॉमन नेम वसाका के नाम से आयुर्वेदिक में ऑलरेडी जो है प्रिस्क्रिप्शन
जो है बहुत सारे डॉक्टर करते हैं। इन होम्योपैथी फ्रॉम द सम प्रीवियस काफी टाइम से होम्योपैथिक फिजिशियन भी इस मेडिसिन का यूज कर रहे हैं, जहाँ होम्योपैथी में उसके जो हीलिंग पावर है, इस प्रॉपर्टी को देख के उसको इनहेंस करके पोटेंटाइज करके उस मेडिसिन को हमने यूज किया पेशेंट्स में, एंड देयर इज अ वंडरफुल रिजल्ट आल्सो। सो जस्टिशिया डोसा वसा का जो प्लांट है, उसमें जो एक्टिव इंग्रेडिएंट होते हैं, और जैसे सबसे पहले इसमें एक एल्कलॉइड होता है वेसिन, दैट इज वेरी गुड फॉर एक तरह से ब्रोंकोडायलेटर की तरह काम करता है। ब्रोंकोडायलेटर इन सेंस आप समझ सकते हैं, अगर आम भाषा में समझे, डायलेटर, डायलेट मतलब अगर कोई भी चीज पैसेज बंद हो गया, जैसे म्यूकस जमा हो गया उसमें, तो पैसेज या इंफ्लेमेशन है, पैसेज बंद हो गया, पेशेंट सांस नहीं ले पाएगा। आप देख सकते हैं लंग्स में इस तरीके से ब्रोंकस होता है, ब्रोंक्यूल्स होते हैं, ट्रेकिया होता है, ये इस तरीके से पूरा एक पैसेज बना हुआ है। और यहाँ पे उसमें कैपिलरीज होती हैं। तो इस पैसेज में पूरा आप देखते हैं कि जो ट्रेकिया है, ब्रोंकस है, ब्रोंक्यूल्स हैं, ये पूरे पैसेज में अगर कहीं भी किसी, जैसे म्यूकस बहुत ज्यादा बन रहा है, जैसे कोविड टाइम में बहुत ज्यादा म्यूकस बन रहा था, पूरा पैसेज का कंजेशन था, जिस वजह से लंग कंजेशन हुआ, पेशेंट को ब्रेथलेसनेस और सडन डेथ जैसी कंडीशन देखने को मिल रही थी, क्योंकि वो उस वायरस की वजह से सीवियर सीवियर जो है कंजेशन हो रहा था। सो यहाँ पर देखा गया कि पेशेंट में जो है ये वेजीन जो है बहुत अच्छा है फॉर द ब्रोंकोडायलेटर, उस पैसेजेस को खोलने में काम करता है। ये एक्सपेक्टोरेट स्टिमुलेंट है कि एक्सपेक्टोरेट करने में आपका जो कफ है उसको निकालने में बहुत ज्यादा मदद करता है, म्यूकस जमा हो गया उसे लूज करता है, और लूज करके उसको निकालने में मदद करता है। जो कंजस्शन हुआ है, पूरा ब्रेथलेसनेस हुई है या लंग्स में कंजेशन हुआ है, उसको वो कम करता है, क्योंकि म्यूकस निकालेगा, और पूरे जो इन्फ्लेमेशन है, एंटी इन्फ्लेमेटरी की प्रॉपर्टी है, देखा गया इस जो प्लांट है उसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी, तो सूजन को भी कम करता है, एंड एंटीऑक्सीडेंट है, तो बहुत सारे स्किन कंप्लेंट्स में भी ये यूज होती है दवा, बट मेन एज पे इसका काम ज्यादा है, तो मेनली हम उस चीजों पे डिस्कस कर रहे हैं। सो एज अ रेस्पिरेशन इशू, अगर कोई भी क्रोनिक बीमारी की वजह से आपको कफ है, खांसी इस तरीके की पेशेंट को होगी, बहुत ज्यादा सीवियर कफ है, पेशेंट को इस तरह से बार्किंग टाइप ऑफ कफ है, पेशेंट को बहुत सारी हमने डायल्यूशन भी पेशेंट ट्राई की, बट साथ के साथ जेस्टेशिया भी उसमें अगर हम पेशेंट में यूज करते हैं, तो दे गिव अ वंडरफुल रिजल्ट। विद द अगर हम छोटे बच्चों में 2 से 10 साल के बच्चों में देखते हैं, उनमें भी अगर सीवियर खांसी नहीं रुक रही है, एज अ बहुत ज्यादा हम उन्हें टॉनिक वगैरह नहीं देते हैं, जैसे कफ एंड कफ सिरप वगैरह, सो उनमें भी हम बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं। तो इसके जो मेन काम है, अगर कंजेशन है बहुत ज्यादा, फिर ये कफ हो रही है, ऐसा लग रहा है स्टर्नल रीजन, सेंटर ऑफ द चेस्ट है, वहां से पूरा इस तरीके से यहाँ से कफ पेशेंट को ऐसे लग रहा है, फील हो रहा है, पूरा गला बहुत ज्यादा खांसी आ रही है, उसको बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है, ब्रेथलेसनेस, और सबसे ज्यादा ड्राई कफ, ऐसा लगता है कुछ भी एक्सपेक्टोरेट नहीं हो रहा है, कुछ भी कफ बाहर नहीं आ रहा है, अंदर पूरा उसको कंजस्टेड फील होता है, जमा हो गया, बट कुछ भी बाहर नहीं हो रहा है, सूखी खांसी होती है। तो अगर अंदर जमा म्यूकस है उसको वो लूजन करती है, उसको बाहर निकालने में मदद करती है। आल्सो इन द ड्राई कफ किसी एलर्जी की वजह से है, पोलन एलर्जी की वजह से है, बच्चों में ठंड लगने के बाद है, या फिर किसी भी रीजन की वजह से है, Justicia is a good medicine. In the TB cases also, when there is a patient on the antibiotic treatment, जो भी चलता है उनका, उनके साथ के पेशेंट होते हैं कि कभी कभी उसको एक बहुत ही सीवियर इम्पल्स होता है, तो उसमें भी काफी इफेक्टिव होते हैं, बिकॉज ड्यू टू द एनी रीजन अगर आपको कफ हो रहा है, दैट इम्पल्स, देन उसको ये एक तरह से ब्रोंकोडायलेटर की तरह काम करती है, तुरंत खोल देती है उनको। अगर आप एक खुद कंसल्टेशन के अंदर देते हैं किस अमाउंट में लेनी है, बिकॉज डिफरेंट एजेस के हिसाब से एंड डिफरेंट पेशेंट, अगर बच्चा आ रहा है तो उसमें हम अलग डोज यूज कर सकते हैं, एंड बड़ा आ रहा है तो अलग डोज यूज कर सकते हैं, बिकॉज इन द सम केसेस हम बहुत छोटे बच्चों में ये अपने आप से यूज नहीं करनी होती बिल्कुल भी, बिकॉज मेडिसिन आर सम benefits, but without the concentration overdoses, it may be harmful. So every time you have to take a homeopathic medicine, you have to consult your physician. This is for a knowledge purpose, that you have to know about how the wonderful medicine we have in a homeopathy, जो कि आपको different conditions में help करते हैं. So this is the homeopathic medicine जो कि बहुत अच्छी है. इन द केसेस ऑफ कफ, कफ के साथ अगर ब्लीडिंग भी आ रही है पेशेंट में, तो उसमें भी यूज होती है, बहुत ज्यादा हेमोप्टोसिस, कफ आ रहा है उसमें हल्का ब्लड आने लगा है, हल्का सा रेडिश है, रस्टी है, येलो कफ है,
खांसी है, येलो एक्सपेक्टोरेशन है, सॉरी। सो तो वहां पर भी ये रस्टी एक्सपेक्टोरेशन है, जो बलगम निकल रहा है वो इस तरीके का है। तो उसमें भी धीरे धीरे आपको उसको कम करने में मदद करती है। क्रोनिक कंडीशंस में और एक्यूट कंडीशन दोनों में ही बहुत ही उपयोगी है। एवरी एज ग्रुप में काम करती है। इन द प्रेगनेंसी, बहुत ही छोटे बच्चों में यू हैव टू ऑलवेज कंसल्ट अ physician, and also in the cases, other cases, you have to consult any homeopathic medicine, you have to take consultation of your doctor. So hope you like this video on a gestational rota. So every time that ki I'm telling ki without the doctor consultation or take medicine. This medicine also effective in the cases of the tincture is most effective, but some cases we have seen that ki I some doctors are taking the dilutions, and so they are the mode of the practice different doctors की different होती है. So in मेडिसिन का चयन और मेडिसिन के डोसेस का चयन एक डॉक्टर आपके लिए करे, दैट इज अ वेरी गुड. सो होप यू लाइक दिस वीडियो ना, नॉलेजेबल पर्पस के लिए आपके काफी अच्छी होगी. टीशर्ट के या वसाका के आपने बेनिफिट जाने होंगे. So hope you like this video, and for this type of video you have to consult your physician for any disease or any disorder, chronic or acute health issue. You can consult us.